बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम प्यारे भाई, उम्मीद करता हूँ शाब्दत भाई खिरियत होंगे। दोस्तों, मैं मोहम्मद खलील डेरा गाजी खान से बात कर रहा हूँ। ये महिला से आज आपको डेरा गाजी खान बकरा मंडी का विज़िट करवाते हैं। आज तकरीबन 1 मंथ के बाद वीडियो लगा रहा हूँ क्योंकि काम में थोड़ा सा मसरूफ़ रहे, तो इसी वजह से वीडियोज़ नहीं लगा पाए। तो बाकी इंशाल्लाह आज इसी वीडियो में आपको पूरी मालूमात भी देंगे और गाइड भी करेंगे मंडी में धोखा किस तरह होता है, आप धोखे के कैसे बच सकते हैं। तो बाकी अगर आप हमारे पास आना है तो बाकी रब्ता नंबर हमारे स्क्रीन के ऊपर चल रहे हैं, तो आप इन्हीं नंबरों पर रब्ता करके आप आ सकते हैं। बाकी मंडी पे ऐसे भी लोग होते हैं, वो कहते हैं कि खलील हमारा भाई है या ये है वो है, वो धोखा करके इस तरह करते हैं। तो बाकी ये जो नंबर है ना, आप हमारे से रब्ता करके इंशाल्लाह आपको सस्ते और अच्छे जानवर ख़रीदारी करके देंगे। अगर आपको फार्म के ऊपर विज़िट करना चाहते हैं तो वो भी आप कर सकते हैं। लेकिन मंडी पे हर तरह के लोग होते हैं कि आपको हम माल ख़रीद करके दिलाते हैं, लेकिन उनसे आप बच के रहना, ठीक है। तो मैंने कहा कि आपको मालूमात मंडी की भी देते हैं और ये चीज़ मैं आपको बता दूँ। बाकी अगर आप मंडी से जब जानवर ख़रीदारी करें ना, पहले अच्छी तरह चेक कर लें, सारा कुछ तसल्ला कर लें। अगर कोई आपका जान पहचान करना, उनको आप साथ लेके आके जानवर उन्हीं के थ्रू ख़रीदारी करवाएं जो अपने इलाके का भी आपका जान पहचान का हो। वैसे मंडी पे 100 तरह के लोग होते हैं कमीशन लेने वाले, तो आप उनसे थोड़ा जना बच के रहना है, ठीक है। तो हमारा काम तो आप दोस्तों को सही मतलब गाइड करना। तो मंडी की सूरत हाल भी बताते हैं क्योंकि माह रमज़ान का आज अल्हम्दुलिल्लाह से पहला रोज़ा है। तो मंडी के आप डेट देंगे, आज आपको दिखाएंगे कुर्बानी के बकरे बकरियाँ, कुर्बानी के मतलब बकरे दिखाएंगे और पट्ठे वगैरह भी दिखाएंगे, क्या सूरत हाल है और किस तरह के जानवर मिल रहे हैं और क्या प्राइस है। तो अगर हमारी वीडियो अच्छी लगे तो हमारी हौसला अफजाई करिए, आपने एक प्यारा सा लाइक कमेंट। अगर वीडियो आपको अच्छी लग रही हो तो अपने दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर करना। मंडी आज बिल्कुल भी डाउन है, ख़रीदार बिल्कुल भी नहीं है और माल बिल्कुल भी कम है। तो बाकी आज पूरी मालूमात करके आपको दिखाएंगे। पहले आपको खसी बकरे दिखाएंगे, फिर उसके बाद छोटे हर तरह के दिखाएंगे। तो वीडियो पसंद है लाइक शेयर करें। तो ये महिला से बाकी वीडियो के जाने पड़ते हैं। सबसे पहले ये मैं आपको खसी बकरे दिखा रहा हूँ, 2 दांत वाले अल्हम्दुलिल्लाह से। तो प्राइस के हवाले से मालूम करेंगे क्या मांग रहे हैं और किस तरह के रेट है। तो ये इनके चीज़ें भी आप चेक करें, बिल्कुल नया बकरे आए हुए हैं और इनका जो ज़िंदा वज़न है कम से कम 100 किलो ज़िंदा वज़न है एक बकरे का, कम से कम। इसमें बड़े भी हैं लेकिन बाकी क्वालिटी आप देखें बिल्कुल नया सेट है। तो बाकी जो मैंने आपको बताया, अगर आपने हमारे पास आना तो रब्ता नंबर हमारे स्क्रीन के ऊपर चल रहे हैं, तो आप रब्ता करके आ जाना। बाकी मंडी से लोग उसे बच के रहना, ये मैं आपको पहले बता रहा हूँ। कितने बकरे? ये 18 बकरों की लाड़ खड़ी हुई माजला से। तो ये भाई से प्राइस पूछेंगे क्या मांग रहे हैं, ठीक है। क्या मांग रहे हैं भाई? ये 95 डिमांड कह रहे हैं, लेकिन मंडी भी आपको पता है जानवर का रेट ज़्यादा मांगता है। लेकिन मैं फाइनल पूछता हूँ कितने क्या देगा। अदू फाइनल साच हो, फाइनल जो ना 80,000 रुपये कह रहे हैं, लेकिन हमारे हिसाब से जो ना 65 से 70 हज़ार रुपये का एक बकरा है। लेकिन ये बड़े वजनी बकरे हैं, लेकिन इनकी क्वालिटी आप देखें। लेकिन वो रेट कम ज़्यादा मांगते हैं, लेकिन आप क्वालिटी इनकी देख लें। 18 बकरों की लाड़ खड़ी हुई है, बेहतरीन और नायाब सेट है। तो इसके बाद आपको आगे भी दिखाएंगे। वीडियो हमारी इंशाल्लाह पूरी देखनी है, आपको मज़ा आएगा। तो हमारी हौसला अफजाई करें, लाइक शेयर भी कर देना। ये देखिए बकरा ईद का सीज़न लगाना चाहते हैं तो लाखों रुपए कमाए माशाल्लाह। ये देखिए 18 बकरों की लाड़ है, 65 से 70 हज़ार रुपये का आपको एक मिलेगा। तो इसके बाद आगे भी आपको दिखाना है, ठीक है। तो अल्हम्दुलिल्लाह से दूसरी लाट ये आपको दिखा रहा हूँ। पहले आपको ज़्यादा लाट वाले बकरे दिखाते हैं। महिला से डबल हड्डी के बकरे हैं। अगर आप कार करवाना चाहते हैं तो कार को भी आ जाएगी। अगर आपको फार्म के ऊपर विजिट करना चाहें तो वो भी आप कर सकते हैं। अदू कितने बकरे अंदर है? ये 8 बकरों की लाट भाई के पास खड़ी है। क्या मांग रहे हैं भाई? 65 डिमांड कह रहे हैं और एक जो बकरे का जिंदा वजन है 80 किलो जिंदा वजन है। अदू फाइनल कितना है पर्सन? फाइनल जो ना 55 कह रहा है, लेकिन ये आपको 50 तक फिर भी मिल जाएंगे डिस्काउंट करके। लेकिन चीज़ें आप देखें, बड़े बकरे हैं, हाईवी माशाल्लाह से। तो मैंने कहा आज आपको मुख्तलिफ सी वीडियो बनाते हैं, आज आपको खसी बकरे दिखाते हैं। बाकी इनकी लेंथ और क्वालिटी आप देखें बिल्कुल नायाब चीज़ है, ठीक है। इसमें राजन में भी है और अब ब्लैक में भी है, मिक्स है, ठीक है। तो आगे भी आपको जानवर दिखाएँगे तो इंशाल्लाह आपको मज़ा आएगा। तो ये ब्रीडर भी आप चेक करें माजला, इसका नायाब चीज़ है माजला से। इसकी लेंथ और क्वालिटी आप देखें, बड़ा बब्बर शेर है माजला से। अब इसका मालक नहीं खड़ा हुआ तो बाद में प्राइस पूछेंगे। कन्वर्ट में ये देखिए माशाल्लाह से, मोबाइल में नहीं आ रहा, इतना बड़ा ब्रीडर है। उसकी लेंथ और क्वालिटी आप देखें, ये देखिए ये नायाब चीज़ है। इनकी क्वालिटी आप देखें, इसमें कन्वर्ट की नजर, ये देखिए। असल मेरा भाई ये चीज़ इनकी क्वालिटी होती है, बिल्कुल नायाब है। मैं तारीफ़ नहीं कर रहा माजला से, आपको चीज़ भी ओरिजिनल दिखा रहे हैं माशाल्लाह। तो वीडियो पसंद है लाइक शेयर ज़रूर करना।
बाकी ये माइल से बकरे की क्वालिटी आप देखें, बंदे के बाकी माशाल्लाह इस बकरे की लेंथ और क्वालिटी आप देखें। क्या मांग रहे पैसे? मालिक आ गया है 1,40,000 रुपये मांग रहा है। ये हमारे गांव का दांतों में जो ना बकरा 4 दांत है। तो फाइनल पूछता हूँ कितने का देगा? फाइनल कितना है बंसी? बस छोड़, फाइनल 1 लाख रुपये करे। लेकिन आप ये चीज़ें अपनी बकरियों के लिए रखोगे ना तो ये आप कहेंगे वाकई हमारी नस्ल बनी है माशाल्लाह से। बिल्कुल नया तोता फेस का बकरा है। ये देखिए इसकी लंबाई आप देख ले, ठीक है मेरा भाई। दांतों में 4 दांत है, 1 लाख रुपये करे। लेकिन अगर आपको चाहिए ना तो भाई का मैं आपको नंबर दे देता हूँ, ये हमारे गांव का ही आपको मिल जाएगा। नंबर था यार अगो 70 अगो, ये नंबर लिख ले। अगर आपको ये बकरा चाहिए ना 0343 70 31 105 कॉल नंबर भी और व्हाट्सअप नंबर आप रब्ता करेंगे ना इंशाल्लाह ये आपको मिल जाएगा। और उसके बाद ये भी बकरा आपको दिखा रहे हैं, इसकी भी प्राइस पूछते हैं। ये भी तोता फेस का बकरा है। अगर आपको चाहिए ना जो मैंने नंबर दिया ना आप रब्ता करेंगे ना इंशाल्लाह ये आपको चीज़ें मिल जाएंगी। इसका तोता फेस ये होती है। क्या मांगता है? 1,30,000 रुपये इसकी डिमांड कह रहे हैं। लेकिन फाइनल कितना है बड़ा से? 1 लाख फाइनल जो है 1,10,000 रुपया कह रहे हैं। साड़ी को दिखा रही है, देखिए माइले से इसकी लेंथ और बकरे की क्वालिटी ओरिजिनल चीज़ें माइले से आप दोस्तों को दिखा रहे हैं। तो लाइक शेयर आप दोस्तों ने हमारे हौसला अफजाई के ज़रूर करना है। क्या है बात ले लीजिए। तो ये भी बकरा खड़ा हुआ, इसकी भी प्राइस पूछते हैं क्या मांग रहे हैं? 2 दांत का बकरा है। क्या मांग रहे हैं भाई? 1,20,000 रुपये मांग रहा है। फाइनल कितना है बड़े? फाइनल 1 लाख रुपये कह रहे हैं। 2 दांत का बकरा है। माइल से नस्ल की क्वालिटी देखें। अगर आप इस तरह की अपने बकरियों के लिए ब्रीड बनवाते ना तो अच्छी नस्ल के आएंगे जानवर माशाल्लाह। और ये अलहमदुलिल्लाह से बाकी ये छोटा साइज़ खड़े हुए हैं, 7 से 8 महीने वाले बकरे हैं। तो इनकी भी प्राइस पूछते हैं क्या मांग रहे हैं? क्या मांग रहा है पैदू? 28,000 एक बकरे की जो ना डिमांड कह रहा है। फाइनल कितना है बड़सन? फाइनल तो फाइनल ये 22,000 रुपये कह रहा है। गुलाबी जानवर है, ठीक है सारे के सारे। और ये मज़ीद डिस्काउंट करके ना ये 18 से 20,000 रुपये का एक बकरा है। बिल्कुल नया तोता फेज में बकरा है, ठीक है। जो मैंने आपको रेट बताया ना उसी रेट पे आपको ये मिल जाएंगे सारे, अगर आप लेना चाहते हो तो आगे भी आपको दिखाना इंशाल्लाह। वीडियो पूरी देंगे, आपको मज़ा आएगा। तो इसके बाद ये भी लाट खड़ी हुई। कितनी जानवर है भाई? 8 जानवर है। बकरन पट्टन क्या मांगता भाई? 8 पट्टे खड़ी हुई है। 22 मांग रहा है। लेकिन फाइनल पूछता हूँ कितना कह देंगे? फाइनल कितना परसेंट? 18,000 रुपये कह रहे हैं। और ये भी एक लाट खड़ी हुई है बकरों की। 5 बकरे हैं। क्या मांगता भाई? क्या मांगता बनना? ये 25,000 रुपये जो ना एक बकरे की डिमांड कह रहे हैं। लेकिन फाइनल कितना है परसेंट? फाइनल कितना परसेंट बोले? फाइनल 22,000 रुपये कह रहे हैं। ये 2 दांत की पट्टियाँ खड़ी हुई ना ये तकरीबन 24-25 के राउंड बाउंड की है। लेकिन प्राइस बहुत ज़्यादा मांगते हैं। क्या मांगता भाई? 40 मांग रहा है। जो मैंने आपको रेट बताया ना इन्हीं रेट पे आपको मिल जाएगी। 2 दांत बड़ी पट्टियाँ, ठीक है। ये देख सकते हैं नयाब सेट है। ये देखिए बिल्कुल नयाब जानवर आपको दिखा रहे हैं, ठीक है। और ये भी पट्टियाँ खड़ी हुई हैं, ठीक है। महिला से कीरी भी हैं, इसमें 2 दांत भी हैं। लेकिन ये भी तकरीबन आपको 22,000 तक मिल जाएंगे। 20 से 22,000 रुपये की अगर सारी लाट खरीदेंगे ना। इसमें 8 महीने वाली भी हैं और 10 महीने वाली भी हैं, ठीक है। ये खड़ी हुई इनकी प्राइस ज़्यादा है। ये तकरीबन 25 तक है, वो 20,000 तक है। नयाब सेट है, बिल्कुल खूबसूरत है। तो आपको आगे भी दिखाना है, वीडियो पूरी देखनी है। और ये बकरे खड़े हुए कुर्बान दो किसके लिए? ये भी तकरीबन 20,000 तक हैं, ठीक है। 4 बकरे हैं माशाल्लाह से, बिल्कुल खूबसूरत हैं। लेकिन प्राइस बहुत ज़्यादा मांगते हैं। मैं आपको रेट सही बता रहा हूँ, जो मतलब जितने का जानवर होना चाहिए। ये 2 पट्टे भी खड़ी हुई हैं, ठीक है माशाल्लाह से, आप चेक कर लें। और ये 2 बच्चों वाली बकरी भी है, एक ही आई हुई है। ये 2 बच्चों वाली बकरी दिखा रहा हूँ मंडी में, ठीक है। एक मेल और एक फीमेल है। क्या मांगता भी? दोनों फीमेल है। ये बकरी है। क्या मांगता भी? 65,000 रुपये जना मांग रहा है। फाइनल कितने बड़े से? फाइनल जना 55,000 रुपये का, लेकिन मजीद डिस्काउंट हो जाएगी। ये देखिए बिल्कुल खूबसूरत है। अगर आपको चाहिए ना ये 45,000 रुपये की मिलेगी फाइनल, इतने तक मिलेगी। लेकिन ऊपर नीचे होगा वो तो मैंने आपको बता दिया। बिल्कुल खूबसूरत है, अपलक प्रिंट की बकरी और गुलाबी फेस में बच्चे भी आप चेक कर लें। और ये भी माशाल्लाह से एक लाट खड़े हुए कुर्बानी 2021 के बकरे हैं, छोटे साइज़ में। जिस तरह के मैंने आपको बड़े दिखाए थे ना, ये उन्हीं की तरह तैयार होंगे। ये तकरीबन 10 से 12 महीने में ये कुर्बानी पे जो ना आराम से तैयार हो जाएंगे। तो इनकी भी प्राइस पूछते हैं क्या मांग रहे हैं? अदा क्या मांगता भी?
45,000 रुपये जो है एक बकरे की डिमांड कह रहा है। फाइनल कितना बढ़ ज़्यादा? फाइनल जो ना 38 से 38 कह रहे हैं, लेकिन ये आपको 35,000 तक के मिलेंगे। लेकिन आप खुद पालें आंडू बकरे बिल्कुल नया तोता फेज में, अभी दांतों में कीड़े हैं, ये 35 तक आपको मिलेंगे। ठीक है, 3-4 2 दांत बाइक कीड़े मतलब 12 माह के, 10 से 12 महीने के। तो इसके बाद आपको सस्ते भी दिखाएंगे, वीडियो पूरी देखनी है। और दूसरी एक ये भी लाट खड़ी हुई, क्या मांग रहे हैं? 35 मांग रहे हैं। कितने बकरे हैं? 5 बकरे। ये 10 की लाट है, इसमें 10 माह से लेकर 12 माह तक के बकरे। क्या मांग रहे हैं भाई इनके सबके? 32 मांग रहे हैं। फाइनल कितना है सर? फाइनल 28 कह रहा है, लेकिन मजीद डिस्काउंट करके ना 25 तक के आपको फाइनल मिल जाएंगे। जो रेट मैं आपको बता रहा हूँ नहीं मैं आपको मिल जाएंगे। ठीक है, तो आपको आगे भी दिखाना है 2 जानवर, फिर वीडियो को ख़त्म करेंगे। ठीक है, ये देखिए। और ये भी एक लाट खड़ी हुई कुर्बानी 2021 के बकरे हैं। 10 बकरों की लाट है, ये बड़े हैं, 12 से 14 माह वाले हैं। क्या मांगता है बेदू? 55 मांग रहा है। ये तकरीबन ये भी 35 तक आपको फाइनल मिलेंगे। 50 से 55 किलो जिंदा वजन है। ये आंडू हैं, पहले आपको खस्सी दिखाए थे, बिल्कुल नया आप सेट ये खड़ा हुआ है। एक ये भी साथ में, ठीक है, और दूसरा ये भी साथ में। लेकिन ये जो ना छोटा सही है, ये 6 से 7 महीने के, ये तकरीबन 18-20 तक के बकरे हैं। ये देखिए बिल्कुल खूबसूरत हैं, ये भी बकरे खड़े हैं। आज क्योंकि माह रमज़ान की वजह से ना मंडी में माल बिल्कुल भी कम है। ठीक है, तो बाकी आज की इतनी वीडियो काफ़ी थी। तो अगर पसंद है तो हमारे हौसला देख रहे एक प्यारा सा लाइक करना है, कमेंट करना है। अगर वीडियो अच्छी लगे अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर करना। ओके दोस्तों, अल्लाह।